بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہم پریسیژن اینڈ ایکوریسی کو ڈسکس کریں گے. سب سے پہلے کچھ الفاظ پہ غور کرتے ہیں, یہ ورڈنگ ہم دیکھ لیتے ہیں, اس کے بعد اس کو سمجھ لیتے ہیں. دا پریسیژن آف اے میئرمنٹ از ڈیٹرمنڈ بائی دا انسٹرومنٹ آر ڈیوائس بینگ یوزڈ and accuracy of a measurement depends on the fractional or percentage uncertainty in that measurement. In two definitions se hame ye samajh aa raha hai ki alfaz ye bata rahe hain ki precision jo hai wo instrument se determine hogi, instrument ko dekh kar pata lagega ki hamari value ki precision kitni hai, hamara jo hum measurement humne li hai wo kitni precise hai, اور ایکوریسی جو ہوگی وہ پرسنٹیج انسرٹینٹی اس میئرمنٹ میں کتنی ہے اس سے اندازہ ہوگا. چونکہ یہ تھوڑا سا کمپلیکس ہے, اس کو مزید الیبوریٹ کرتے ہیں کچھ ایگزامپلز لے کے اگلی سلائڈز میں. اور اس بات کو یاد رکھیں کہ میئرمنٹ آف اے سسٹم کین بی ایکوریٹ بٹ ناٹ پریسائز, اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ پریسائز بٹ ناٹ ایکوریٹ, این آئیدر آر بوتھ. اب ہم اس کو سمجھتے ہیں. پریسیژن آف اے میئرمنٹ از ڈیٹرمنڈ بائی دا انسٹرومنٹ اور ڈیوائس بینگ یوزڈ اینڈ ایکوریسی آف دا میئرمنٹ ڈیپینڈز آن دا فریکشنل اور پرسنٹیج انسرٹینٹی ان دیٹ میئرمنٹ. اس سے کیا مراد ہے؟ اب اگر اس میئرنگ ڈیوائس کو جو کہ میٹر راڈ ہے غور کریں, تو اس میں اگر فرض کیا مجھے اس بلیک لائن کی لینتھ کو میئر کرنا ہے یا کسی بھی لینتھ کو میئر کرنا ہے, اور وہ ایگزیکٹلی اس ڈیجٹ تک نہیں پہنچی جو کہ اکثر اوقات ہوتا ہے کہ وہ کسی ایگزیکٹلی ایک گریڈنگ لائن تک کہ ایکوریٹ برابر نہیں آئی بلکہ اسے تھوڑا آگے نکل گئی یا تھوڑا پیچھے رہ گئی, تو یہاں پہ ہم گیس کرتے ہیں جو کہ پچھلے لیکچر میں ڈسکس ہو چکا ہے. اس گیس نمبر کو, اس گیسڈ میئرمنٹ کو سگنیفیکنٹ فگرز سے ریپرزینٹ کیا جاتا ہے, یا ان نمبرز کو سگنیفیکنٹ فگرز کہتے ہیں. اس گیس کے دوران جو گیس کا اندازہ ہے, جو گیس میں یا انسرٹینٹی ہے اس نمبر میں, وہ ان گریڈنگ ڈسٹینسز پہ لائنز کے درمیان کتنا فاصلہ ہے, یہ لائنز ملی میٹر کو ظاہر کر رہی ہیں, سینٹی میٹر کو ظاہر کر رہی ہیں, مائکرو میٹر کو ظاہر کر رہی ہیں, نینو میٹر کو ظاہر کر رہی ہیں, اس پہ ڈیپینڈ کرے گا. اگر لائن سینٹی میٹر کی ہے تو اس کا مطلب کم از کم جو انسرٹینٹی ہے, بے یقینی ہے, گیس ہے. اگر یہ سینٹی میٹر کی لائن ہے تو ہم کہیں گے یہ دو لائنس کے درمیان ڈسٹینس سینٹی میٹر ہے, تو ہم کہیں گے بے یقینی جو ہے وہ ایک سینٹی میٹر کی ہو سکتی ہے. اگر یہ لائنس ملی میٹر کے ڈسٹینس ریپرزینٹ کر رہی ہیں دونوں کے درمیان ڈسٹینس, تو پھر ہم کہیں گے انسرٹینٹی ملی میٹر ہے, یعنی لیس پریسائز, لیس ایکوریٹ ہے ایک ملی میٹر, یا اس میں جو اندازہ ہے یا غلطی ہے یا چانس آف ایرر ہے وہ ایک ملی میٹر کا ہو سکتا ہے. اس کو تھوڑا اس ایگزامپل سے مزید الیبوریٹ کرتے ہیں. فرض کہ ہمارے پاس ایک میئرمنٹ ہے جس کی لینتھ ہمیں معلوم ہے کہ وہ 25.5 سینٹی میٹر ہے, لیکن ایک جب ہم نے اس کو میئر کیا کسی ایک میٹر رول سے, لیکن چونکہ اس میٹر رول میں جو سب سے چھوٹا درجہ تھا, لیسٹ کاؤنٹ, وہ 0.1 سینٹی میٹر کا تھا, جیسے کہ آپ کو فگر میں نظر آ رہا ہے اوپر والی سلائیڈ میں. اگر یہ ہم ایزیوم کر لیں کہ یہ ایک سینٹی میٹر کا دسواں حصہ ہے, یعنی 0.1 سینٹی میٹر کا ڈسٹینس ہے, تو یہاں انسرٹینٹی اس میں 0.1 سینٹی میٹر کی ہے. تو اٹ مینس جو میئرڈ ویلیو ہمیں نمبر ملے ہیں اس لینتھ کی جو ہم نے میئر کی کسی میٹر رول سے, اس میں انسرٹینٹی ویلیو 25.5 تھی, لیکن انسرٹینٹی اس میں 0.1 سینٹی میٹر تھی, یعنی یا وہ زیادہ ہو سکتی تھی اس سے جو گیس ہم نے کیا, اس سے تھوڑا زیادہ ہوگا یا اس سے کم ہوگا. تو جو ایبسلیوٹ انسرٹینٹی ہے وہ تو 0.1 سینٹی میٹر ہے اس ویلیو میں, 25.5 میٹر کے سینٹی میٹر کے اندر, اس لینتھ جو کہ 25.5 سینٹی میٹر کی ہم کہہ رہے تھے, اس میں انسرٹینٹی, ایبسلیوٹ انسرٹینٹی 0.1 سینٹی میٹر ہے. اور اگر ہم اس کی فریکشنل انسرٹینٹی لیں, مینس
अनसर्टेनिटी ओवर द एक्चुअल वैल्यू टोटल वैल्यू वो 0.004 सेंटीमीटर फ्रैक्शनल अनसर्टेनिटी ये वैल्यू है 0.004% कह दें या 0.004 वैल्यू कह दें, परसेंट नहीं कहना चाहिए। तो प्रेसीजन एब्सोल्यूट अनसर्टेनिटी डिपेंड्स ऑन द लीस्ट काउंट जो हमने यहाँ से नतीजा खर्च किया कि अगर लीस्ट काउंट बड़ा है तो अनसर्टेनिटी ज़्यादा होगी, लीस्ट काउंट की लेंथ कम है या वैल्यू कम है तो अनसर्टेनिटी कम हो जाएगी। और परसेंटेज अनसर्टेनिटी निकालनी है तो फ्रैक्शनल अनसर्टेनिटी जो हमने निकाली यानी 0.1/25.5 इसको मल्टीप्लाई कर देंगे 100 से तो परसेंटेज अनसर्टेनिटी आ जाएगी जो कि 0.4% नज़र आ रही है। अगर हम एक और एग्जांपल लें और उसमें देखें कि हमने 25.5 मीटर सेंटीमीटर नहीं मेजर किया बल्कि छोटी लेंथ को मेजर करते हैं और हमने उसे मेजर किया 0.45 सेंटीमीटर हमें निकली लेकिन इस दफ़ा मेजरमेंट करते हुए हमने मीटर रॉड यूज़ नहीं किया बल्कि वर्नियर कैलिपर यूज़ किया। अब वर्नियर कैलिपर हमें मालूम है कि वो सेंटीमीटर के 100वें हिस्से तक को सही मेजर कर सकता है तो इट मींस 0.01 सेंटीमीटर इज द लीस्ट काउंट ऑफ दैट इंस्ट्रूमेंट। और जो एब्सोल्यूट अनसर्टेनिटी है यानी जो शक है जो गेस हमने किया एक्चुअल वैल्यू के अंदर जो शक आएगा वो 0.45 सेंटीमीटर के अंदर 0.01 सेंटीमीटर का शक होगा या गेस होगा या अनसर्टेनिटी होगी। तो एब्सोल्यूट अनसर्टेनिटी तो 0.01 सेंटीमीटर है लेकिन फ्रैक्शनल अनसर्टेनिटी कितनी होगी तो वो 0.01/0.45 एक्चुअल वैल्यू टोटल यानी कि और उससे आ जाएगा 0.02 वैल्यू और परसेंटेज अनसर्टेनिटी निकालेंगे तो 100 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो 2% की परसेंटेज अनसर्टेनिटी आ गई। तो यहां से हमें दो डेफिनेशंस मिली, एक एब्सोल्यूट अनसर्टेनिटी और एक रिलेटिव अनसर्टेनिटी। एब्सोल्यूट अनसर्टेनिटी illustrates the uncertainty in the measurement, यानी हमने total जो measurement की है उसमें total कितनी uncertainty है या absolute uncertainty means total uncertainty कितनी है, जबकि relative uncertainty जो है वो illustrate करती है magnitude of uncertainty with regard to measurement कि कितने percent है total measurement के अंदर कितने percent uncertainty है। लार्ज मेजरमेंट हैज़ लार्ज एब्सोल्यूट अनसर्टेनिटी, जैसे कि हमने देखा 25.5 सेंटीमीटर के अंदर 0.1 सेंटीमीटर की अनसर्टेनिटी आ गई तो एब्सोल्यूट अनसर्टेनिटी बड़ी हो जाए, बड़ी मेजरमेंट का जो नंबर आया उसमें अगर थोड़ी सी ज़्यादा भी एब्सोल्यूट अनसर्टेनिटी आ गई तो ए बेरेबल है। देयरफॉर द एरर इफ पॉसिबल नीड टू बी करेक्टेड इन योर इंस्ट्रूमेंट आर प्रोसीजर, अगर ज़रूरत है तो हम उस एरर को करेक्ट करेंगे और उसे हम मेजर करेंगे ज़्यादा प्रिसाइज इंस्ट्रूमेंट से जो कम अनसर्टेनिटी देता हो एब्सोल्यूट अनसर्टेनिटी या उसमें लीस्ट काउंट छोटा हो। रिलेटिव अनसर्टेनिटी कंपेयर द एब्सोल्यूट अनसर्टेनिटी विद द साइज ऑफ एसोसिएटेड मेजरमेंट, एब्सोल्यूट अनसर्टेनिटी तो लीस्ट काउंट से पता लगती है जबकि रिलेटिव अनसर्टेनिटी जो हमने मेजरमेंट की उससे डिवाइड करने के बाद या लीस्ट काउंट को टोटल वैल्यू जो हमारी मेजरमेंट में उसे डिवाइड करने के बाद रिलेटिव मेजरमेंट मिल जाएगी, यानी एब्सोल्यूट अनसर्टेनिटी जिसे हम लीस्ट काउंट भी कहते हैं डिवाइडेड बाय द मेजरमेंट इज अ रिलेटिव अनसर्टेनिटी। और परसेंटेज अनसर्टेनिटी लेनी होगी तो रिलेटिव अनसर्टेनिटी को 100 से मल्टीप्लाई कर देंगे। सो प्रिसाइज मेजरमेंट इज अ वन विच हैज लेस एब्सोल्यूट अनसर्टेनिटी एंड एक्यूरेट मेजरमेंट इज द वन विच हैज लेस फ्रैक्शनल आर परसेंटेज अनसर्टेनिटी आर एरर, यानी एक प्रिसाइज मेजरमेंट हम उसको कहेंगे जिसके पास लेस एब्सोल्यूट अनसर्टेनिटी है, एब्सोल्यूट अनसर्टेनिटी जितनी कम होती जाएगी यानी जितना छोटे लीस्ट काउंट वाले इंस्ट्रूमेंट से मेजर करेंगे हम कहेंगे ये उतना प्रिसाइज वैल्यू है उसमें उतनी कम शक है वो एक्यूरेट तरीन है। एंड एक्यूरेट मेजरमेंट इज द वन विच हैज लेस फ्रैक्शनल और परसेंटेज अनसर्टेनिटी, जैसा कि हमने ऊपर देखा एग्जाम्पल में कि हमें बड़ी मेजरमेंट में तो यानी 25.5 सेंटीमीटर को मेजर करते हुए हमें 4.4% की का एरर मिल रहा था, हम कहेंगे ये
ज़्यादा एक्यूरेट नहीं रीडिंग है, क्योंकि इसमें 0.4% तक का एरर है, हालांकि इसमें एब्सोल्यूट अनसर्टेनिटी 0.1 सेंटीमीटर है, और बड़ी वैल्यू बड़ी लेंथ के बावजूद इसमें एरर भी ज़्यादा है, और क्योंकि 0.4% की एब्सोल्यूट रिलेटिव अनसर्टेनिटी है, ज़्यादा एक्यूरेट नहीं है इसका मतलब है, जबकि जब हमने छोटी वैल्यू मेयर की और मेयर हमने कैलिपर वनियर कैलिपर से की तो उसमें टोटल जो मेयरमेंट में एरर है वो 2% का है, तो ये ज़्यादा बेहतर वैल्यू है, ज़्यादा अच्छे तरीके से मेयर की वैल्यू, ज़्यादा एक्यूरेट मेयरमेंट है। तो एक्यूरेट मेयरमेंट वो होती है जिसके पास परसेंटेज अनसर्टेनिटी कम होती है। अगर कोई वैल्यू हमने मेयर की है, किसी फिजिकल क्वांटिटी को मेयर किया और उसमें परसेंटेज एरर कम आया है तो हम कहेंगे ये अच्छी मेयरमेंट है, और जब अगर उसमें परसेंटेज एरर ज़्यादा आया तो लाजम बात है वो बेहतर मेयरमेंट नहीं हुई। और इससे इस पॉइंट से एक और बात भी जहन में रखनी चाहिए कि अगर स्मॉल एक वैल्यू मेयर करते हुए किसी एक एक्सपेरिमेंट में हमने छोटी अमाउंट को मेयर किया और किसी एक वैल्यू को मेयर करते हुए बड़ी अमाउंट को मेयर किया, अगर उन दोनों की एब्सोल्यूट अनसर्टेनिटी हो सकता है पहली वाली छोटी अमाउंट में एब्सोल्यूट अनसर्टेनिटी कम आए, जैसा कि हमने एग्जांपल में देखा कि यहाँ एब्सोल्यूट अनसर्टेनिटी यानी 0.01 है लीस्ट काउंट, जबकि बड़ी मेयरमेंट में एब्सोल्यूट अनसर्टेनिटी 0.1 सेंटीमीटर था, तो हमें नज़र आ रहा था कि उसमें बड़ी मेयरमेंट में अनसर्टेनिटी ज़्यादा है एब्सोल्यूट अनसर्टेनिटी। लेकिन प्रिसीजन को हम नहीं कह सकते कि कितना प्रिसाइज है, एब्सोल्यूट अनसर्टेनिटी और चीज़ है, प्रिसीजन और चीज़। प्रिसीजन जो है वो प्रिसाइज उस वक्त होगा जब मेयरमेंट ज़्यादा छोटे ग्रेड्स यानी छोटे लेवल पर मेयरमेंट हो रही होगी, जबकि एक्यूरेट मेयरमेंट वो होगी जिसके अंदर परसेंटेज एरर कम होगा। नाउ वी मूव फॉरवर्ड प्रोपेगेशन ऑफ अनसर्टेनिटी। अब जब हम मेयरमेंट कर रहे होते हैं और मेयरमेंट के दरमियान यूजुअली एरर आ जाता है जो कि लाजम मलजूम है, क्योंकि लीस्ट काउंट जितना एरर तो आता ही है, हर मेयरमेंट में हमें नोट करना होता है। तो अब अगर दो मेयरमेंट्स मैंने की, फर्ज किया एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक का डिस्टेंस मेयर किया और वो मैंने कहा कि जनाब 0.5 मीटर है और दूसरा डिस्टेंस मैंने कहा जी वो 3 मीटर है, तो दोनों डिस्टेंसेस को ऐड किया तो 3.5 मीटर बनेगा, लेकिन दोनों मेयरमेंट करते हुए दो दफ़ा हमें एरर मिलेगा, उस एरर को भी हमें देखना है, लिहाजा एडिशन और सब्ट्रैक्शन में जब लेंथ को या किसी भी मासिस को या वॉल्यूम को हम ऐड या सब्ट्रैक्ट कर रहे होते हैं अपनी कैलकुलेशन कंप्लीट करने के लिए, तो हमें उस एरर का भी ख्याल रखना होता है, वो एरर आगे प्रोपेगेट करता है। तो एडिशन और सब्ट्रैक्शन में एक एग्जांपल लेते हैं कि फर्ज किया हमारे पास एक डिस्टेंस आज जिसकी लेंथ थी 10.5 मीटर, उसमें अनसर्टेनिटी 0.51 सेंटीमीटर की थी, इसी तरह दूसरी लेंथ थी 26.8 सेंटीमीटर और उसमें जो अनसर्टेनिटी है एब्सोल्यूट एरर है वो 0.1 सेंटीमीटर का है। तो अब अगर मैं एक पहली वैल्यू में जो शक था कि यार 0.1 सेंटीमीटर ज़्यादा भी हो सकती है कम भी हो सकती है, दूसरी वैल्यू को जो शक था या अनसर्टेनिटी थी बेयकीनी थी वो 26.18 में, वो भी 0.1 सेंटीमीटर की बेयकीनी हो सकती है, तो लाजम बात है बेयकीनी जब दो वैल्यूज़ को दोनों मशकूक वैल्यूज़ को हम एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट करवाएंगे एक दूसरे से सब्ट्रैक्ट करवाएंगे तो अब शक और बढ़ जाएगा, अनसर्टेनिटी और बढ़ जाएगी, और कितनी हो जाएगी वो 0.1, पहले इसमें भी शक था इसमें भी, अब हमारा शक डबल हो जाएगा कि 26.8 में से जब 10.5 जाएगा तो हो सकता है ये 0.1 ज़्यादा हो और वो 0.1 कम हो, तो हमने जो डिफरेंस लेंगे वो 0.2 का, या ये 0.1 कम हो और वो 0.1 ज़्यादा हो, तो जब हम डिफरेंस ले रहे होंगे तो वो हो सकता है जो जवाब आए वो एक्चुअल वैल्यू से उतना बड़ा भी आ सकता है और उतना छोटा भी, तो 0.2 ज़्यादा भी आ सकते और 0.2 कम, तो वो अनसर्टेनिटी आगे रिजल्ट में भी प्रोपेगेट कर गई, लेकिन कितनी प्रोपेगेट की तो अब अनसर्टेनिटी डबल हो गई क्योंकि दो नंबर्स हमें ऐड, अगर तीन नंबर ऐड करते तो लाजम बात है अनसर्टेनिटी 3 गुना यानी 0.3 सेंटीमीटर की हो जाती, और इसी तरह जितने नंबर ऐड करते चले जाएंगे अनसर्टेनिटी उतनी प्रोपेगेट करती चली जाएगी। इसी तरह मल्टीप्लीकेशन और डिवीजन के अंदर भी यही फिनोमिना है कि यहाँ पर भी अनसर्टेनिटी प्रोपेगेट करेगी। फॉर एग्जांपल एग्जांपल लेते हैं, हमारे पास अगर
एक हम वोल्टेज और करंट लेते हैं और हम कहते हैं कि वोल्टेज के अंदर जो अनसर्टेनिटी है वो 2% की है। यहाँ ये जीन में रखिएगा कि मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन में एब्सोल्यूट अनसर्टेनिटी के बजाय हम परसेंटेज अनसर्टेनिटी को आगे प्रोपगेट करवाते हैं। जैसे कि यहाँ एग्जांपल में वोल्टेज में हमने परसेंटेज अनसर्टेनिटी हमें 2% नज़र आ रही है 0.1/5.2। इसी तरह करंट की परसेंटेज अनसर्टेनिटी हमारे पास 6% नज़र आ रही है 0.05/0.84×100, तो 6%। अब जब हम इन दो वैल्यू जो कि अनसर्टन या मशकूक वैल्यूज थी, गैर यकीनी थी उनमें, उन वैल्यूज से अगर रेजिस्टेंस कैलकुलेट करना चाहेंगे, फार्मूला यूज करते आर इज इक्वल वी ओवर आई वाला, तो अब रेजिस्टेंस का आंसर तो आ जाएगा 6.19 ओम, बट चूंकि दोनों वैल्यूज अनसर्टन थी तो इसका जवाब भी यानी रेजिस्टेंस भी अनसर्टन होगी, कितने परसेंट अनसर्टन होगी। तो आप याद रखें दोनों अनसर्टेनिटी जो ऊपर वाली है यानी वोल्टेज में और करंट नीचे वाले करंट में, इन दोनों को फिर ऐड करेंगे 0.2% उसमें है, 6% इसमें है, 8% अनसर्टेनिटी तो है, लेकिन एक्चुअल रेजिस्टेंस कितनी बनेगी, तो हम कहेंगे जो आंसर आया हुआ यानी 6.19 को 6.2 कह देते हैं, तो इसमें 8% का मतलब 0.08, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो हम कहेंगे नेट जो वैल्यू में शक होगा अनसर्टेनिटी होगी वो 0.5 की होगी, तो एक्चुअल रेजिस्टेंस होगी वो 6.2 से 0.5 ज़्यादा भी हो सकती है और 0.5 कम भी हो सकती है। और एक और एग्जांपल में पावर फैक्टर की एग्जांपल ले लें, यहाँ पर अगर आप अगर किसी पावर फैक्टर से मुराद है कि किसी क्वांटिटी को फार्मूला से कैलकुलेट करते हुए अगर वहाँ किसी टर्म की पावर मौजूद है, जैसे कि यहाँ 3 पावर है, तो यहाँ पर फिर आप उस अनसर्टेनिटी को, अगर जिस वेरिएबल में अनसर्टेनिटी है उसकी पावर भी आप ले रहे हैं, तो उस अनसर्टेनिटी को 3 टाइम्स कर देंगे। जैसे कि अगर हम कहें यहाँ रेडियस के अंदर अनसर्टेनिटी 0.4% है, तो अब हमें इसे 3 टाइम्स करना है और 1.3 को 0.4 से मल्टीप्लाई कर 1.2% अनसर्टेनिटी आएगी। इसका मतलब ये हुआ कि टोटल वैल्यू जो इस वॉल्यूम की आएगी, रेडियस पुट करेंगे वॉल्यूम आएगा, और वॉल्यूम आएगा 47.7, इस रेडियस को पुट करने पर तो 47.7 जो वॉल्यूम आएगा उसमें का 1.2% का मतलब 100 पे डिवाइड करेंगे 1.2 को, तो ये 0.012 आएगा, मल्टीप्लाई करेंगे तो 0.6, इट मीन जो नेट आंसर है एक्चुअल वैल्यू जो वॉल्यूम की आनी थी उसमें 1.2% इसका लेके तो 0.6 सेंटीमीटर क्यूब जो हमें शक होगा, इतना अनसर्टन होगा, क्योंकि हमारी इस रेडियस में अनसर्टेनिटी थी, तो लाजम बात है वॉल्यूम भी जो होगा उसमें भी कुछ ना कुछ शक होगा। अगर ये एक्यूरेट होता तो वॉल्यूम भी एक्यूरेट आता, चूँकि रेडियस को मेजर करते हुए हमें कुछ थोड़ा शक था, अनसर्टेनिटी थी, लिहाजा वॉल्यूम में भी अनसर्टेनिटी होगी। और कितनी अनसर्टेनिटी है, 0.6 ज्यादा हो सकता है, 0.6 कम हो सकता है। फॉर अनसर्टेनिटी इन द एवरेज वैल्यू ऑफ एनी मेजरमेंट 3 स्टेप्स मस्ट बी टेकन। एवरेज ऑफ द वैल्यूज ली जाती है, मीन डेविएशन कैलकुलेट की जाती है, और फिर नेट गेट कर लिया जाता है रिजल्ट, अगर हमें एवरेज वैल्यू किसी भी मेजरमेंट में लेनी है। अगर बहुत से एक से ज़्यादा एक्सपेरिमेंट किए और उनमें हर दफ़ा हमने उसी वैल्यू को मेजर किया और थोड़ा थोड़ा चेंज आता रहा, तो जितनी ज़्यादा दफ़ा हम एक्सपेरिमेंट करेंगे उतना एरर एवरेज वैल्यू में कम होता चला जाएगा। फॉर एग्जांपल हमने एक ही क्वांटिटी को मेजर किया और ये हमें रिजल्ट्स मिले 1.20, 1.22, 1.23, 1.19, 1.21, 1.21, 1, 2, 3, 4, 5, 6 दफ़ा हमने एक्सपेरिमेंट किया, तो एवरेज उसका हम कैसे लेंगे, तमाम को सम करेंगे 6 पे डिवाइड कर देंगे, एवरेज आ जाएगा। अब जो एवरेज वैल्यू है उसमें कितनी डेविएशन है जी, उसकी हमें मालूम है कि असल रिजल्ट कितना है, एवरेज जो आया 1.21 है और यहाँ पहली वैल्यू 1.20 थी जिसकी डेविएशन है 0.01। इसी तरह दूसरी के साथ फ़र्क लेंगे, इसी तरह तीसरी के साथ फ़र्क लेंगे, इसी तरह चौथी वैल्यू के साथ जो डिफरेंस डेविएशन लेंगे और तमाम डेविएशन को सम करेंगे और फिर उनका मीन ले लेंगे, तमाम को सम करके 6 पर डिवाइड करेंगे तो 0.01 आ जाएगा। अब हम कहेंगे जो एवरेज वैल्यू है उसके अंदर डेविएशंस का मीन तो इतना एरर प्रोपिगेट कर रहा होगा, यानी 1.21 के अंदर 0.01 ज़्यादा भी हो सकता है और 0.01 कम भी हो सकता है, तो एवरेज वैल्यू को भी हमने उसमें कैसे एरर प्रोपिगेट करता है वो भी देख लिया। और लास्टली अनसर्टेनिटी इन टाइमिंग एक्सपेरिमेंट, अगर आप टाइमिंग एक्सपेरिमेंट की बात करें तो जैसे कि आपको मालूम है पेंडुलम जब रोटेट करता है और उसका अगर हमें टाइम पीरियड कैलकुलेट करना, तो उसमें भी वही फिनोमिना है कि आप ने फर्स्ट किया 30 वाइब्रेशंस पेंडुलम के परफॉर्म करवाएं
और टोटल टाइम था 54.6 सेकेंड, तो आप कहेंगे जी एक जो टाइम पीरियड है एक वाइब्रेशन का 1.82 सेकेंड्स है और उसमें अनसर्टेनिटी कितनी है, चूंकि स्टॉप वॉच का जो लीस्ट काउंट है वो 0.1 सेकेंड है, तो इसलिए हम 30 टाइम्स डिवाइड करेंगे तो आपके पास ली अनसर्टेनिटी एक पीरियड के अंदर, एक टाइम पीरियड में अनसर्टेनिटी आप 0.003 सेकेंड हो जाएगी, तो आप कहेंगे टोटल टाइम पीरियड जो था उस एक वाइब्रेशन का किसी पेंडुलम का 1.82 और उसके अंदर जो बेयकीनी है अनसर्टेनिटी है वो 0.0. Hence it is advised to count the large number of swings to reduce uncertainty. जितने ज़्यादा दफ़ा इन 30 vibrations की बजाय अगर आप ये 50 vibration करवा देंगे तो उतना uncertainty उसमें कम हो जाएगी. लाजमी 50 vibrations में टाइम भी ज़्यादा लगेगा, लेकिन जब हम उसकी uncertainty कैलकुलेट करेंगे तो लीस्ट काउंट को 50 पे डिवाइड करेंगे, जिससे उसके अंदर जो शक होगा वो कम होता चला जाएगा. थैंक यू स्टूडेंट्स फॉर वॉचिंग दिस लेक्चर एंड please keep continue watching lectures on the physics and other subjects from the Ken College. Thanks a lot.